आप भी अपने सर के दर्द को लेकर परेशान हो? क्या आपके भी आधे सर में दर्द रहता है? क्या सर के दर्द की वजह से काम करने को बिल्कुल मन नहीं करता? कि क्या आपको पुरानी खांसी है या आपको कोई पुराना ज़ुकाम है? अगर जिन हजरात को पुरानी खांसी, पुराना ज़ुकाम या कितना दायमी बुखार या नज़ला, ज़ुकाम, खांसी हो, इंशाल्लाह हमारे पास संपर्क कीजिए। इंशाल्लाह पहली खुराक से आराम मिलना शुरू हो जाएगा।